नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश शर्मा और आप देख रहे हैं मुकेश टेक चैनल। दोस्तों, रिमोट की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती रहती है और जैसे कि मेरे इस रिमोट में प्रॉब्लम आई है कि 111 ही प्रेस हो रखा है बाय डिफ़ॉल्ट। अब इसमें पता नहीं क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो हम इसको पूरे को खोलकर देखेंगे और जो मैक्सिमम प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो के साथ में बने रहना, वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर करना। जैसे ही टीवी के सामने रिमोट जाता है और वो बाय डिफ़ॉल्ट अपने आप ही 1 प्रेस करके रखता है और कुछ भी बटन नहीं दबता, ना वॉल्यूम बढ़ता है ना कोई और बटन दब पाता है। तो देखते हैं, इसको चलते हैं, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। दोस्तों, अब इस रिमोट को हम खोलेंगे। जैसे कि आपने अभी टीवी में देखा कि 111 ही इसमें प्रेस हो रखा था बाय डिफ़ॉल्ट। अब इसमें क्या प्रॉब्लम थी ये पता नहीं मुझे। अब इसको खोल के थोड़ा सा देखते हैं। ये मैक्सिमम जो प्रॉब्लम आती है इसमें काफ़ी ज़्यादा, मतलब इस तरह की प्रॉब्लम आती रहती हैं। तो ये टूटा हुआ भी है मेरा रिमोट, आप जैसे देख रहे हैं मैं चिपका रखा था ये। अब मैं इसको खोलता हूँ, देखते हैं इसमें अंदर क्या दिक्कत है। तो खोलने के लिए इसको थोड़ा सा, इसमें ग्रुप बने होते हैं, ग्रुप को इस तरह से किसी पेचकस या किसी इस तरह की चीज़ से इसको थोड़ा सा इस तरह से ओपन करना है आपको। ये इस तरह की आवाज़ आती रहेगी। ये ग्रुप होते हैं। ये जैसे कि टूटा हुआ मेरा ये पोर्शन अलग हो गया। ये देखिए, ये बिल्कुल जेन्युइन वीडियो है, आपको बिल्कुल जेन्युइन वीडियो मिलेगी देखने के लिए, क्योंकि ये कोई फेक वीडियो नहीं है। बिल्कुल जो कर रहा हूँ आपके सामने कर रहा हूँ। अब इसको मैं यहाँ से भी इसको इस तरह से ग्रुप को हटाते चले जाएंगे। बैटरी को निकाल लीजिए, पहले बैटरी को निकाल लीजिए। उसके बाद जब ये ग्रुप आपके निकल जाएंगे, एक सेकेंड, दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, क्योंकि बहुत यूजफुल वीडियो होने वाली है। क्योंकि मार्केट में अगर जाएंगे तो अननेसेसरी का पैसा खर्च होता है और इसमें आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं छोटे मोटे काम। ये ग्रुप इसमें एक यहाँ पर फंसा हुआ है। एक सेकेंड, वीडियो पूरा जरूर देखें तभी आप समझ पाएंगे। ये निकल चुका है रिमोट का ये पोर्शन। अब ये 2 पोर्शन अलग अलग हो गए हैं। एक ये, अब आप देखेंगे इसमें कि काफ़ी डस्ट है। ये देखिए, काफ़ी डस्ट आ रखी है। तो सबसे पहले तो हम डस्ट को थोड़ा साफ करके देखेंगे कि इसमें डस्ट साफ करने से चलता है नहीं चलता। देखिए, और ये जो बैटरी वाला पोर्शन है इसको भी हम अलग कर लेते हैं। ये देखिए, बड़ी सावधानी से थोड़ा सा इसको, ये ऐसे ही अलग हो जाएगा, आप देखना। इसको थोड़ा सा स्प्रिंग को प्रेस कर दीजिए, ये हो जाएगा। ये पोर्शन अलग रहता है इसमें। ये थोड़ा सावधानी से करना क्योंकि वो हट ना जाए। बाकी कोई दिक्कत नहीं आने वाली इसमें। ये देखिए, अब इसके पूरा पोर्शन खुल चुका है। ये इसमें यहाँ पर जॉइंट रहती हैं, तो इसको यहाँ जो वायर है ये, इसको टूटने का डर रहता है। इस वजह से थोड़ा सा सावधानी का आपको इस्तेमाल करना है। ये वायर जो टूटे ना, ये इसी में जॉइंट रहती हैं। और
ये यहाँ पर कनेक्ट करने के लिए सेलों को, दूसरा पोर्शन दूसरी साइड का ये आपस में यहाँ लिंक रहता है, तो इससे वो पावर जाती है एक दूसरे में। अब इसको हम साफ करेंगे किसी भी कपड़े से। चाहो तो आप निकाल के अच्छी तरह से साफ कर लीजिए इसको, मैं निकाल नहीं रहा अभी, आप वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसको किसी कपड़े से मैं साफ कर लेता हूँ। और साथ साथ इस प्लेट को भी हम अच्छी तरह से, देखिए काफ़ी डस्ट है प्लेट के ऊपर, तो इसको भी थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं जल्दी जल्दी। और यहाँ पर थोड़ा सा हमें ज़्यादा क्लीन करना है, अच्छी तरह से क्लीन करना है, ताकि 111 वो शो कर रहा था, तो हमारा रिमोट में जो 1 होता है वो इस साइड में होता है, ये 1 वाला पोर्शन था, इस बटन में ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम थी, तो इसको हम, ये बटन यहाँ पर होगा, ये वाला 1 वाला बटन ये है, तो इसमें मेजर प्रॉब्लम है, इसमें कुछ प्रॉब्लम है, या तो ये डस्ट की वजह से कुछ प्रॉब्लम कर रहा था, बाकी देखते हैं। एक इसकी आईसी वगैरह सर्किट लगे हुए हैं सब रिमोट में, जैसा कि आप देखते होंगे होता है, तो इसको थोड़ा सा क्लीन कर दें। मैक्सिमम जो 90% प्रॉब्लम है उस क्लीन करने से सॉर्ट आउट हो जाती हैं। अगर इसको क्लीन करने से सॉर्ट आउट नहीं होती, फिर देखते हैं सेकंड तरीका। बाकी इसको क्लीन करने से 90% प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाती हैं इस तरह की। इसको थोड़ा सा अच्छी तरह से यहाँ से साफ कर लीजिए। यहाँ भी। तो दोस्तों अब इसको चलाकर देखते हैं। ये क्लीन कर लिया है हमने, अब सिर्फ इसी को लगाकर देखेंगे। इसको यहाँ पर इस तरह से ये हमने फिट किया। हाँ, ये फिट किया और इसकी बैटरी हम लगा लेते हैं। और बैटरी लगा लेते हैं, क्योंकि पहले क्या था, हम रिमोट आपने देखा था जैसे कि वीडियो में, मैंने रिमोट सिर्फ इस तरह से पकड़ रखा था, लेकिन वो अपने आप ही नंबरिंग चेंज हो रही थी। अब इसमें आप देखेंगे ये देखिए कोई नंबरिंग चेंज नहीं हो रही है। अब पहले नंबरिंग अपने आप ही चेंज हो जा रही थी, लेकिन अब कोई नंबरिंग चेंज नहीं हो रही है। इसका मतलब लगता है कि रिमोट सही हो गया। तो हम कवर को लगा लेते हैं। कवर को मैं फिट कर लेता हूं। अभी वीडियो को पूरा जरूर देखें। इसको मैं अभी टेम्परेरी आपको आपके सामने करके दिखा रहा हूँ। ये अभी टेम्परेरी मैंने लगाया है। देखते हैं चैनल को, थोड़ा मैं उंगली का सपोर्ट दे रहा हूँ ताकि बटन नीचे ना जाए। ये देखिए दोस्तों, ना तो नंबर चेंज हो रहे हैं अब नीचे आप देख रहे थे, और ना ही, और ये रिमोट मेरा पूरी तरीके से काम कर रहा है। अब ये देखिए, ये देखिए, अगर आप देख पा रहे हो तो ये देखिए सुलेमानुद्दौला मिलना चाहता है। वॉल्यूम भी मेरा ये दे,
पहले कोई बटन काम नहीं कर रहा था, क्योंकि वो 1 वाले जो पोर्शन पर डस्ट की वजह से वो अपने आप ही रिफ्लेक्ट हो रहा था, 111 बार बार जा रहा था। अब देखिए सारे बटन मेरे काम कर रहे हैं, ये देखिए। ये देखो दोस्तों, बनाते जाओ बस। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। चलिए दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।